गांव के बाहर पीपल का पेड़ था। रात को वहां से रोटी बेलने की आवाज आती थी। लोग डरते थे, पर एक रात सोनू ने सच देखने की ठानी। आधी रात वो टॉर्च लेकर गया। हवा रुकी हुई थी। अचानक टॉर्च की रोशनी में एक औरत दिखी, बिना चेहरा, सिर्फ आंखें जल रही थीं। वो बेलन घुमाते हुए बोली, रोटी खाओ, हमेशा यहीं रह जाओ। सोनू की चीख पूरे गांव में गूंजी। और सुबह पेड़ के नीचे एक अधूरी रोटी पड़ी थी।